औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों आज 17 तारीख 11वां महीना 2024। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज अख्तर गोट फार्म के पास चक्की वाले दुम्बे कुर्बानी वाले भी आ गए हैं। और किसी को अगर सर्दी के मौसम में पिकनिक बनानी है तो उसके लिए भी बेहतरीन दोस्तों आ गए दुम्बे चक्की वाले। दोनों नंबर लिखे हुए दोस्तों, ये इन पे रब्ता करें, दोनों पे व्हाट्सअप बना हुआ है। तो शुरू करेंगे अल्लाह पाक का नाम लेके और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेके शुरू करेंगे। वीडियो पूरी देखे करें, अच्छी अच्छी बातें भी होगी इंशाल्लाह। दोस्तों आज मेरे पास माशाल्लाह 2025 की कुर्बानी के लिए VIP समझो एक सेट आया हुआ है। किसी दोस्त को फार्म में छोड़ने और आखिर में बेचने के लिए चाहिए तो बेहतरीन शर्ट मेरे पास आया है इंशाल्लाह, वो भी आपको दिखाऊंगा। किसी को अब समझो पाल के आगे बेचने के लिए चाहिए तो उनके लिए भी बेहतरीन सौदा है। तो शुरू करते हैं जी दोस्तों। तो इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म, तो आज माशाल्लाह मेरे पास वो कलेक्शन आ गया है 2025 की कुर्बानी के लिए खस्सी बकरे। और किसी को पूरा सेट चाहिए तो सेट भी है, 14 बकरों का सेट है मेरे पास। अगर उसको अभी पाल कर आखिर में बेचने के लिए चाहिए उसके लिए भी बेहतरीन है। अगर देखो माशाल्लाह इसका जिस्म देखें दोस्तों, हड्डी नज़र नहीं आ रही दोस्तों, माशाल्लाह जिस्म देखो। और ये 2 दांत हो गया, इसका ज़रा दांत खोलें, ये देख लें, ये 2 दांत हो गया दोस्तों माशाल्लाह। और ये पक्के खीरे हैं दोस्तों, ये पक्के खीरे हैं दोस्तों माशाल्लाह। तकरीबन 10-10 11-11 महीने के बच्चे हैं दोस्तों। और दोस्तों रेट भी ऐसा है कि दिल खुश हो जाएगा दोस्तों आप लोगों का। आज रेट भी इंशाल्लाह खस्सी बकरों का वो रेट बताऊंगा कि इंशाल्लाह आप हैरान हो जाओगे। अगर किसी को 2 चाहिए तो ये दोनों 70,000 में, 35,000 में। अगर तीनों किसी को चाहिए तो 1 लाख रुपए में। रेट एक ही, कमी पेशी नहीं होगा दोस्तों माशाल्लाह। खस्सी बकरे हैं हाथ के, एक एक करके भी दिखा दूंगा। तो दोस्तों माशाल्लाह किसी को 2 ये चाहिए तो 70,000 में, तीनों का तीनों लाख रुपए में। लाख रुपए में आपको 3 बकरे मिल रहे हैं, मगर एक रेट। चाहे पंजाब के दोस्त देख रहे हैं तो उनको पड़ेंगे 1,06,000 में। अगर कराची वाले देख रहे हैं तो 1 लाख रुपए में सिर्फ रक्शे का किराया देना पड़ेगा। तीनों बकरे आपको घर पे पहुंचेंगे, रक्शे का किराया भी अलग से देना, सिर्फ और सिर्फ 1 लाख रुपए में तीनों। 1 लाख रुपए में तीनों खस्सी बकरे आपको किसी को चाहिए तो जल्द से जल्द देर नहीं करें, ये बकरे अपने पास मंगा ले। तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या है, उनका भी दीदार कराता हूँ जी दोस्तों। तो माशाल्लाह आज मेरे पास 10 बकरों की लांट है। जो दोस्त बोल रहे हैं भाई हमें अभी चाहिए तो फिर कुर्बानी में बेचें, तो इंशाल्लाह मेरे पास तैयार बकरे हैं। 10 बकरे आए हैं दोस्तों। कुछ मशीनी खस्सी है, कुछ हाथ के खस्सी भी 1-2 हैं, और बकाया कुछ आंडू भी हैं, मिक्स है सब दोस्तों। मगर दोस्तों ये वो दोस्त है जो काफ़ी दोस्त बोलते हैं अख्तर भाई वो चीज़ चाहिए जिसमें कुछ मुनाफा हमें भी मिले। तो 10 बकरों का लांट है, रेट एक ही होगा। किसी दोस्त को चाहिए, इसमें मेरे ख्याल से 5-6 बकरे 2 दांत भी हो सकते हैं, और कुछ 11 महीने के, कुछ 10 महीने के, उस तरह बकरे हैं। सारे कलर वाले VIP डबल हड्डी में बच्चे हैं माशाल्लाह दोस्तों। एक एक करके दिखा रहा हूँ, ये देख ले दोस्तों। कुछ हाथ के खस्सी हैं, कुछ मशीनी खस्सी हैं, ये देख लें दोस्तों माशाल्लाह। बकरों की कमरें देखें, और एक एक करके बाद में दिखा दूंगा। रेट सिर्फ और सिर्फ एक ही होगा क्योंकि 10 बकरों की लांट है, इसके वजह से रेट एक ही, 28,000 रुपये का पुट्ठा। 28,000 रुपये का पुट्ठा होगा। किसी दोस्त को चाहिए, रेट एक ही है, कमी पेशी नहीं होगी। 10 बकरों की लांट है। इससे पहले जो 3 बकरे मैंने दिखाए दोस्तों, अगर वो कोई अगर कट्ठे लेना चाहेगा तो समझो ये 8 और 3 बकरे वही रेट में दे दूंगा, 28,000 रुपये के पुट्ठा। समझो 10 ये हो गए, 3 वो हो गए, 13 बकरा, समझो 28,000 रुपये के पुट्ठे। किसी दोस्त को चाहिए ये 2025 की कुर्बानी के लिए, कारोबार के लिए किसी दोस्त को चाहिए, उनके लिए रोज़ दोस्त रब्ता करें मैं से इंशाल्लाह। वाकई बोलोगे अख्तर भाई ने कोई हमें तोहफे दिए हैं, वो भी अब इंशाल्लाह एक एक करके दिखा रहा हूँ जी दोस्तों। अभी एक एक करके दिखा रहा हूँ माशाल्लाह। ये जोड़ी देखने, ये दोनों 2-2 दांत हो गए माशाल्लाह। ये दोनों 2-2 दांत हो गए दोस्तों। छोड़ो एक को छोड़े, पहले हट, ये देख लें दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। ये दोनों 2-2 दांत हो दोस्तों। इसके बाद ये आ गया दोस्तों फैंसी बकरा माशाल्लाह डबल हड्डी में। ये 10-10 महीने के, इनको छोड़ दो, 10 महीने 11 महीने। ये हाथ का खस्सी है दोस्तों, ये देख लो, ये भी हाथ का खस्सी है दोस्तों। ये 2 दांत बकरा है दोस्तों। ये मुंडा आ गया दोस्तों। 10 बकरों की लांट है। और इसके पहले मैंने 3 बकरे बनाए हैं, वो भी 28,000 रुपये के पुट्ठे से। अगर 13 बकरा कोई लेगा तो 13 के 13 28,000 रुपये के पुट्ठे दोस्तों। ये देख लें दोस्तों माशाल्लाह। ये आप भले मंडियों के रेट चेक करें, और लालू खेड़ कहीं कब सबको पूरा कराची को चैलेंज इस रेट में दोस्तों। ये माशाल्लाह देखें, ये देखें दोस्तों माशाल्लाह। कलर खाली चेक करें, 3 महीने के अंदर ऐसे हो जाएंगे कि आप खुद हैरान हो जाओ अख्तर भाई ने वाकई हमें कोई
माशाल्लाह अच्छा सौदा दिया। तो अभी इंशाल्लाह अभी स्टार्ट करते हैं बकरी और दुम्बे भी मेरे पास आए चक्की वाले, वो भी दिखाता हूँ। ये दोस्तों तो अभी आते हैं चक्की वाले दुम्बों पे। माशाल्लाह मेरे पास 4 चक्की वाले दुम्बे आए हैं दोस्तों। 3 ये हैं जिनकी लटकने वाली चक्की है, ये सर्दियों के समझो दोस्तों दुश्मन है, इनको सर्दी नज़दीक भी नहीं आती है दोस्तों। 3 ये है दोस्तों, एक को कंगी शंगी नहीं लगाई, वो पूरे बालों में ये आ गया। ये देख लें दोस्तों, ये 4 बच्चे मेरे पास आए हैं। 2025 में कुर्बानी भी कर सकते हो, और अगर किसी को खाने के लिए चाहिए, सर्दी के लिए पिकनिक बनानी हो तो दोस्तों वो दोस्त भी रब्ता कर सकते हैं। माशाल्लाह किसी दोस्त को चाहिए, रेट एक ही है चारों का दोस्तों, 1,20,000। उम्र इनकी होगी 7-7 महीने, 8-8 महीने के बच्चे हैं दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 1,20,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इनके लिए भी रब्ता करें। चक्कियाँ देखें दोस्तों, लटकने वाली चक्कियाँ दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 1,20,000 में। एक एक करके दिखाएं ज़रा, ये यहाँ से एक एक करके छोड़ के दिखा दें। चक्की दिखाएं ज़रा, ये देख लें दोस्तों, चक्की दिखाएं ज़रा इसका, ये देख लें दोस्तों। माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों, ये चक्की देखो उठ रही नहीं है माशाल्लाह। और चौथा ये जा रहा है दोस्तों, 1,20,000 में 4 हो दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए, इनके लिए भी रब्ता करें दोस्तों। जी दोस्तों तो अभी आते हैं बकरियों में। मेरे पास जंबो साइज की बकरी आई है, पटेरी बिसर। माशाल्लाह वजन देखें बकरी का, और चड्डा देखा, आगे ले जाए, फुल तैयारी पे दोस्तों। इसका चड्डा देखें माशाल्लाह, फुल तैयारी में दोस्तों। दांतों में 6 है और फुल तैयारी पे। रेट भी बिल्कुल मुनासिब है दोस्तों। इंशाल्लाह कोई दोस्त लेना चाहे तो बिल्कुल कराची के भी, पंजाब के, पेशावर, क्वाड, जहाँ भी देख रहे हैं वीडियो, बिल्कुल मंगा सकते हैं दोस्तों। इंशाल्लाह डिलीवरी आल पाकिस्तान है। और डेरा गाजी खान, डेरा इस्माइल खान की लोकेशन से बचें। आजकल फ्रॉडगिरी बहुत हो रही है, जानवर किसी और के होते हैं, वो अपने चैनल पर लगा के लोगों को ब्लैकमेल करके पैसे लगा दें। मगर जिससे भी लेते हो पहले तसल्ली करो, वीडियो देखो, वीडियो कॉल पर जानवर देखो, अगले बंदे के पास जानवर है या नहीं है, उसके बाद उससे जान पहचान निकालें। भाई आपने कहाँ कहाँ माल पहुँचाया है। अगर पिंडी के बंदे हो तो पिंडी से बंदे के साथ रब्ता करके फिर पैसे लगाओ, ऐसे किसी को पैसे मत लगाएं। तो इसका सिर्फ और सिर्फ 55,000 दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 55,000। घुमा के इधर दिखाएं, सिर्फ और सिर्फ 55,000। रेट एक ही है, किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए भी रब्ता करें। फुल जंबो साइज़ की बकरी दोस्तों, दांत खोले इधर का। और आजकल में दोस्तों हफ्ता लेगी समझो, ये देख लें दोस्तों। तो आइए सिर्फ देखते हैं दूसरा क्या है दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 55,000। जी दोस्तों तो एक बकरी मेरे पास दूसरी भी आ गई माशाल्लाह, फुल तैयारी पे। चड्डा कंप्लीट आ गया दोस्तों। जरा वो सेट घुमाए जरा। दांतों में दोस्तों ये भी 6 पे है, फुल तैयारी पे दोस्तों। मगर इसका रेट बिल्कुल थोड़ा कम है माशाल्लाह। काफ़ी दोस्त बोलते हैं हमारी रेंज कम हो रही है, उनके लिए बेहतरीन सौदा है दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 40,000। 40,000 तो दोस्तों किसी दोस्त को चाहिए, ऐसा मौका नहीं मिलेगा। सिर्फ और सिर्फ 40,000 में 2 बच्चे आ गए दोस्तों, आपके पैसे आ गए, बकरी फिर ये दोबारा लगा दो। सिर्फ और सिर्फ 40,000 में। दांत खोल के ज़रा दिखाए दोस्तों को, ये देख ले दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए उसका सेट ज़रा घुमा के दिखाए, चला फिरा के दिखाए, ताकि दोस्तों को देखने में आए तो चलने फिरने में कैसा है। सिर्फ और सिर्फ 40,000 में। तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या है, उसका भी दीदार कराता हूँ। जी दोस्तों माशाल्लाह आज मेरे पास एक छोटा बच्चा आया है, जिसके इंतहाई खूबसूरत कान, इंतहाई VIP बच्चा दोस्तों, डबल हड्डी में माशाल्लाह। किसी के पास अगर बकरी के बच्चे मर चुके हैं और वो परेशान है, भाई बकरी के दूध है मगर बच्चा नहीं है दोस्तों, तो उनके लिए तोहफा है दोस्तों। रेट एक ही है, सिर्फ और सिर्फ 26,000। सिर्फ और सिर्फ 26,000 में बच्चा मिल रहा है। मगर ये बच्चा वो है जो बीडर बनने वाला है दोस्तों, बीडर बनने वाला बच्चा है दोस्तों। ये कमर देखें माशाल्लाह, इसका पासे वाला बच्चा है दोस्तों। कानों की पट्टियां देखें, खूबसूरत देखें, ये देखें दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। बगा इधर। सिर्फ और सिर्फ 26,000 में दोस्तों, किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए भी रब्ता करें माशाल्लाह। VIP क्वालिटी में बच्चा मेरे पास आया है। काफ़ी दोस्तों की फरमाइशें भी है ऐसा चीज़ लाओ। मगर इसका जिस्म देखें दोस्तों, दोनों तरफ से चश्मा बना हुआ है दोस्तों। कानों की पट्टियां देखें, खूबसूरती देखें, किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें दोस्तों। माशाल्लाह माशाल्लाह आज मेरे पास एक इंतहाई जंबो साइज की बकरी आई है, बड़े पेट की, वजनी माशाल्लाह दोस्तों, पटेरी बकरी, बहुत ही बड़े वजन की बकरी है। और चड्डा इसका देखें कंप्लीट तैयार है माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। दांतों में 6 है, किसी दोस्त को चाहिए। रेट एक ही है दोस्तों, कमी पेशी नहीं होगा।
चीज़ देखकर फिर बोला करें रेट कैसा होता है, रेट ज़्यादा होता है, फलाना होता है, मगर चीज़ का फ़र्क। इससे पहले मैंने आपको 40 वाली भी दिखाई, 55 वाली भी दिखाई, मगर क्वालिटी के ऊपर सिर्फ और सिर्फ एक ही रेट, कमी पेशी 500-1000 की भी नहीं होगी, सिर्फ और सिर्फ 65,000, सिर्फ और सिर्फ 65,000। किराया कार्गो भी आपका होगा दोस्तों, यहाँ से रक्शे का किराया भी आपका लगेगा। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए 65,000, सिर्फ और सिर्फ 65,000। दांतों में 6, मगर बहुत ही बड़ी बकरी है। जो दोस्त करीब से आके देखेगा तो उसको पता पड़ेगा चीज़ क्या है और रेट क्या है, सिर्फ और सिर्फ 65,000। तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या है, उसका भी दीदार कराता हूँ। जी दोस्तों, तो माशाल्लाह माशाल्लाह आज मेरे पास जंबो साइज की बकरियां आई है, माशाल्लाह माशाल्लाह, दोनों तैयारी पे। ये गुलाबी कपली में माशाल्लाह फुल तैयारी पे आ गई है, और ये पटेरी फुल तैयारी पे आ गई दोस्तों। ये उन दोस्तों के लिए भी सही है जिनका सफ़र ज़्यादा है, और ये थोड़ा करीब है दोस्तों, तकरीबन हफ्ता 10 दिन लेगी, इसमें तकरीबन है 15 से 20 दिन दोस्तों। मगर बकरियां दोस्तों जंबो साइज़ की बकरियां हैं दोस्तों। रेट भी ऐसा है कि आप दिल खोल के बोलोगे वाकई आज रेट है दोस्तों, इंशाल्लाह बिल्कुल रेट मुनासिब। दांतों में एक तो 4 एक 6 पे, दोनों के 1 लाख रुपया, दोनों के 1 लाख रुपये। कहीं पूरी कराची को भी चैलेंज है इस रेट में दोस्तों, कहीं मिले 1 लाख रुपए में दोस्तों। माशाल्लाह दोनों बकरियां आपको मिल रही है। ज़रा एक एक करके भी दिखाता हूँ, और दोनों के ज़रा देखें माशाल्लाह। अभी ये वाला हटा दें आप, ये देखें दोस्तों, 50,000, सिर्फ और सिर्फ 50,000, पूरा कराची को चैलेंज, सिर्फ और सिर्फ 50,000 में। किसी दोस्त को चाहिए, माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों, कहीं भी नहीं मिलेगी दोस्तों इस रेट में, गब्बन गारंटी वाली चीज़, सिर्फ और सिर्फ 50,000। तो ये दूसरी भी दिखाता हूँ आपको, सिर्फ और सिर्फ 50,000 में, सिर्फ और सिर्फ 50,000 में दोस्तों, कहीं भी नहीं मिलेगी इस रेट में माशाल्लाह। ऐसे चड्डे के साथ और ऐसे वज़न के साथ, ऐसी खूबसूरती के साथ, सिर्फ और सिर्फ 50,000। किसी दोस्त को चाहिए जल्द से जल्द रब्ता करें, स्क्रीन पर नंबर लिखा हुआ है माशाल्लाह माशाल्लाह। जहाँ भी बोलोगे पहुँचा के दे देंगे, मगर रक्शे का किराया अलग से लगेगा दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 50,000। तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या, उनका भी दीदार कराता हूँ। जी दोस्तों, तो माशाल्लाह एक पटेरी जलेबी सिंग वाली बकरी मेरे पास आई है। काफ़ी दोस्त बोलते हैं हमारी गुंजाइश कम है, हमें वो बकरी जो गब्बन हो और गुंजाइश भी कम है। तो इंशाल्लाह रेट ऐसा है कि दोस्तों दिल खुश हो जाएगा आप लोगों का, और कमेंट में बताना आज के रेट आप लोगों को कैसे लगे दोस्तों इंशाल्लाह। और गब्बन तैयारी पे पटेरी बकरी है माशाल्लाह, सिर्फ और सिर्फ 38,000, सिर्फ और सिर्फ 38,000 में, 38,000 में गब्बन आपको बकरी मिल रही है बिल्कुल तैयारी पे। इंशाल्लाह 1-2 तकरीबन 5-6 दिन में आपको तोहफे दे देगी इंशाल्लाह। सिर्फ और सिर्फ 38,000 में ये गब्बन बकरी मिल रही है दोस्तों आपको, फुल तैयारी पे दोस्तों, माशाल्लाह माशाल्लाह। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए भी रब्ता करें दोस्तों। मेरे ख्याल से वीडियो का एंड हो गया। दुआ में याद रखना, अल्लाह पाक आपके साया आपके बच्चों पे रखे, और बच्चों का साया ज़िंदगी भर आप लोगों पर रखे। और ऐसा चीज़ आपको दिखाता हूँ, ऐसा शौक़ करता रहूँ। दोनों नंबर लिखे हुए हैं। और मेरा दूसरा पुराना चैनल जो दोस्तों खुल गया दोबारा, अख्तर गोट फार्म से, जो मेरे 12,000 सब्सक्राइबर थे, अल्हम्दुलिल्लाह वो मेरा चैनल दोबारा आ गया है। उसको सर्चिंग में जाएँ, अख्तर गोट फार्म को ढूंढें, अख्तर गोट फार्म लिखोगे ये तो चैनल आएगा, नीचे मेरा वो चैनल पुराना भी आएगा, क्योंकि उसके ऊपर मेरे को मेहनत दोबारा करनी पड़ेगी और दोबारा उसको उठाना पड़ेगा। उस पर ज़्यादा तवज्जो देना आप लोग भी, क्योंकि अभी इंशाल्लाह दोबारा उस पर वीडियो डालूंगा, क्योंकि उस पर सब्सक्राइबर मेरे ज़्यादा हैं। तो उसको लाजमी आप जाके सब्सक्राइब भी करें, और उस चैनल पर जाएँ, उसकी वीडियो भी देखें, पुरानी वीडियो मेरी क्या थी। तो मिलते हैं दूसरी वीडियो के साथ।